Be sure to subscribe to the Baba Ali Nizami YouTube channel. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله قربان میں ان کی بخشش پر مقصد بھی زبان پر آیا نہیں قربان میں ان کی بخشش پر مقصد بھی زبان پر آیا نہیں بن مانگے دیا اور اتنا دیا دامن میں ہمارے سمایا نہیں ایمان ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے ایمان ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے رحمان ملا ان کے صدقے وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں آواز کرم دیتا ہی رہا تھک ہار گئے لینے والے آواز کرم دیتا ہی رہا تھک ہار گئے لینے والے منگتوں کی ہمیشہ لاج رکھی محروم کبھی لوٹایا نہیں اس محسن اعظم کے یوں تو خالد پہ ہزاروں احسان ہیں اس محسن اعظم کے یوں تو خالد پہ ہزاروں احسان ہیں قربان مگر اس احسان کے احسان بھی کیا تو جتایا نہیں حمد و ثنا کے بعد انتہائی واجب الاحترام قابل صد احترام بزرگوں اور دوستو بالخصوص حضرت علامہ مولانا عابد احسانوی صاحب دامت برکاتہ ملالیہ اور ناتخوان حضرات غوثیہ میلاد کمیٹی کے ذمہ داران اراکین جنہوں نے بڑی محبت کے ساتھ اس محفل کو سجایا چند گزارشات میں آپ حضرات کی خدمت میں عرض کروں گا امید ہے کہ آپ توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں گے یہ حقیقت ہے کہ کائنات انسانیت میں جتنے سمندر ہیں سارے سمندروں کی سیاہی بن جائے سارے درختوں کے قلم بن جائیں اور انسانوں کے ساتھ جنات بھی مل کر قیامت تک حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت و عظمت اور تعریف و توصیف لکھتے رہیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف و توصیف کا ایک باب بھی مکمل نہیں ہو سکتا ہے قرآن مجید فرقان حمید الحمد کی الف سے لے کر والناس کی سین تک پورا قرآن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمتوں کو شانوں کو رفعتوں کو مقامات کو بیان کر رہا ہے انہی میں سے ایک آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا لقد جاءکم رسول من انفسکم البتہ تحقیق تمہارے پاس تم ہی میں سے رسول آ گیا اہل عرب کو مخاطب کیا گیا کہ تمہارے پاس جو رسول تشریف لائے ہیں وہ اجنبی نہیں ہیں وہ تم ہی میں سے ہیں تم ان کا حسب و نسب جانتے ہو ان کے خاندان کو جانتے ہو ان کے قبیلے کو جانتے ہو ان کے خاندان کے اکابرین کے بزرگوں کو جانتے ہو وہ تم ہی میں سے تمہارے پاس تشریف لائے ہیں
मुफस्सरीन ने लिखा है लकद जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, ये जो मिन अनफुसिकुम है इसको मिन अनफुसकुम भी पढ़ सकते हैं, सीन पर जबर भी पढ़ सकते हैं, लेकिन जब हम मिन अनफुसकुम पढ़ेंगे तो माना बदल जाएगा, अब माना और होगा। मिन अनफुसिकुम का माना है तुम्ही में से तुम्हारे पास रसूल तशरीफ लाए, और मिन अनफुसकुम का माना है तुम्ही में से तुम्हारे पास रसूल तशरीफ लाए लेकिन तुम जैसे नहीं है। वो सबसे ज्यादा नफीस है, सबसे ज्यादा आला है, सबसे ज्यादा अशरफ है, सबसे ज्यादा बरतर है, सबसे ज्यादा अफजल है, उनसे बढ़कर फजीलतों वाला न कायनात में कोई आया है न क्यामत तक कोई दूसरा आएगा। आप हजरात थोड़ी सी तवज्जो जरा फरमाएं तो सुभान अल्लाह, अगर आप जुबान से कह दें तो मुझे ये बात पता चल जाए कि आपको बात समझ आ रही है, बात मुश्किल नहीं हो रही। मिन अनफुसकुम का माना है कि तुम ही में से हैं लेकिन तुम्हारे जैसे, इनसे बढ़कर नफीस, इनसे बढ़कर आला, इनसे बढ़कर अशरफ, इनसे बढ़कर बरतर, इनसे बढ़कर अजमतों वाला कायनात में ना कोई पहले आया है ना क्यामत तक कोई दूसरा आएगा। इतने नफीस रसूल के उनके पसीने को भी खुदा ने मौजजा बनाया है, उनके लुआबे दहन को भी खुदा ने मौजजा बनाया है। इतने नफीस रसूल के वो जिस रास्ते से गुजर जाते हैं उस रास्ते से पूछना नहीं पड़ता कि सरकार किधर तशरीफ ले गए, रास्ते की खुशबू बताती है कि हुजूर इधर तशरीफ ले गए हैं। उनका पसीना भी मौजजा है और उनके बदन अतहर से जो पसीना जुदा होता है वो इस कदर खुशबूदार है कि जिसने भी उस पसीने को बतौर खुशबू लगाया रब्बे कायनात ने उसकी नस्लों को भी महका दिया। हदीस शरीफ में मौजूद है एक सिहाबी रसूल नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए, उन्होंने अर्ज किया मेरी बेटी की शादी है, मेरे पास देने के लिए खुशबू नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम ने अपना पसीना मुबारक शीशी में जमा करके उनको इनायत फरमाया और साथ फरमाया कि आप ये अपनी बेटी को लगाएं, ये खुशबू का काम देगा। उस सिहाबी ने अपनी बेटी के हाथ पर नबी अलैहिस्सलाम का पसीना बतौर खुशबू लगाया। उस बेटी के हाँ जब बेटी पैदी हुई उस सिहाबी की नवासी तो उसके भी उसी हाथ से रसूलुल्लाह के पसीने की खुशबू आती थी। इतने नफीस रसूल के कायनात में से बढ़कर नफीस न कोई पहले आया है न क्यामत तक आएगा। उनका लुआबे दहन अगर 15 आदमियों के खाने में पड़ जाए तो 1500 के लिए काफी हो जाता है। वो इतने नफीस रसूल हैं कि जब सरकार की पैदाइश हुई, विलादत हुई तो मुबारकबाद देने वालों में जो खवतीन मोहल्ले की आईं, सबसे आगे आगे जो खातून थी वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी जान हजरत सफिया रजी अल्लाह तआला थी, और चूंकि चंद माह पहले नबी अलैहिस्सलाम के वालिद गिरामी हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला ने दुनिया से पर्दा फरमाया तो बहन को शौक था कि मैं अपने भाई की निशानी देखूं, तो हजरत सफिया रजी अल्लाह तआला दौड़ती हुई आई और उन्होंने सरकार को अपनी गोद में उठाया। अब जो वो बयान कर रही हैं वो जरा सुनिए कि कायनात का कितना नफीस रसूल कायनात में जलवागर हुआ। फरमाती हैं सफेद कपड़े में हुजूर लिपटे हुए, सबज बिछोना नबी अलैहिस्सलाम के नीचे बिछा हुआ था, और जब मैंने नबी अलैहिस्सलाम को देखा तो पहला जुमला जो मैंने जुबान से हजरत आमिना तय्यबा ताहिरा से कहा वो ये था कि आमिना आपको मुबारक हो, खुदा ने बड़ा खूबसूरत बेटा आपको अता किया है। दूसरी बात हजरत सफिया रजी अल्लाह तआला ना फरमाती हैं हुजूर मुस्कुराए, जब मुस्कुराए तो सरकार के लबों से नूर निकल कर आसमानों की तरफ बुलंद हुआ। तीसरी बात फरमाया मैंने नबी अलैहिस्सलाम को देखा, सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खतना शुदा पैदा हुए, नाप पहले से कटी हुई थी, बालों में कंघी की जरूरत नहीं थी, तेल लगा हुआ, दस्ते कुदरत ने अपने हबीब के बालों को सवार कर कायनात में भेजा था, सुरमा आंखों में लगा हुआ, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैं गुस्ल देने लगी तो मैंने गैब से आवाज सुनी कि ए सफिया इनको गुस्ल देने की जरूरत नहीं है,
हमने इनको इतना तय्यब और ताहिर बनाकर कायनात में भेजा है, ये खुद तो पाकीजा हैं, ये जमाने को भी शिर्क की आलूदगियों से पाक करने के लिए आए। अब इस आयत का अगला हिस्सा है जिस पर चंद गुजारशात मैंने अर्ज करनी है। कुरान कहता है अजीजुन अलैहिम मा अनितुम, उन पर गुलामों की मुशक्कत उन पर गिरा गुजरती है। वो अपने गुलामों को तकलीफ में नहीं देख सकते, अपने गुलामों को मुशक्कत में। सारे बोले जरा। मैं तो आज तकरीबन कोई 8 दिन बाद अपनी रूटीन दोबारा शुरू कर रहा हूं, तो इसलिए आप हजरात जरा दुआ भी फरमाएं कि जो एक बीमारी के दिन काटे हैं अल्लाह ताला उसे मेरे गुनाहों का कफारा भी बनाए और आगे मामलात को आसान करे। अजीजुन अलैहिम मा अनितुम, कुरान कहता है कि वो नबी अपने गुलामों को मुशक्कत में, सारे बोले मुशक्कत में, तकलीफ में, दुख में, दर्द में नहीं देख सकते। वो इतने करीम हैं, वो इतने शफीक हैं, वो इतने मुशफिक हैं, वो इतने मेहरबान हैं कि दुनिया के अंदर एक रिश्ता है पीर और मुरीद का, एक रिश्ता है उस्ताद और शागिर्द का, और एक रिश्ता है गुलाम और आका का। उस्ताद और शागिर्द का ताल्लुक भी बड़ा मजबूत है कि उस्ताद इल्म के नूर से अपने शागिर्द का सीना मुनव्वर करके उसको कायनात की बुलंदियों तक पहुंचाता है। पीर और मुरीद का ताल्लुक भी बड़ा मजबूत है। अगर पीर कामिल हो तो वह अपने मुरीद का तस्किया नफ्स करके उसको हिदायत के रास्ते पर चलाता है। गुलाम और आका का ताल्लुक भी बड़ा मजबूत है, लेकिन इन तीनों ताल्लुकात से बढ़कर रिश्ता है बाप और बेटे का। बाप और बेटे के ताल्लुक में कोई खोट नहीं हो सकती। उस्ताद और शागिर्द के रिश्ते में शागिर्द कभी यह सोच सकता है कि उस्ताद जो मोहब्बतों से नवाजता है पता नहीं मेरी जात से कोई मफाद चाहता है। पीर और मुरीद के ताल्लुक में भी यह बात हो सकती है। गुलाम और आका के ताल्लुक में भी हो सकता है। बाप और बेटे के ताल्लुक में बेटा कभी ये नहीं सोचेगा कि बाप पता नहीं जबरदस्ती की मोहब्बत करता है, मुझसे कोई मफाद चाहता है। बाप और बेटे की मोहब्बत में खोट नहीं है, खुलूस ही खुलूस है। लेकिन अजीजुन अलैहिम मा अनितुम की तफसीर में कुरान के मुफस्सरीन ने लिखा, कायनात में अल्लाह का एक नबी ऐसा भी आया है जिसने सगे बाप से बढ़कर गुलामों को मोहब्बतों से नवाजा। बात मुश्किल हो रही हो तो मैं और आसान करता हूं। 8 साल का एक बच्चा अपने खानदान से जुदा होकर मक्के की गलियों में पहुंचा। बिकते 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 मक्के की गलियों में आया। उस 8 साल के बच्चे को मक्के में जिस खातून ने खरीदा वो मोहसिन इस्लाम है, और उनके एहसान क़यामत तक हर उम्मती अपने कंधे पर महसूस करेगा। अरब की बहुत बड़ी ताजिरा मलीकतुल अरब मुस्लिमा अव्वल उम्मुल मोमिनीन ज़ौजाए रसूल हजरत सय्यदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने उस गुलाम को खरीदा। सरकार से जब निकाह हुआ 25 साल उम्र है सरकार की, 40 साल उम्र है हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की। गुलाम खरीद लिया, और गुलाम खरीद कर जब सरकार से निकाह हुआ तो अर्ज किया ये गुलाम मैं बतौर तोहफा पेश करती हूँ, आप कबूल फरमाएं। हुजूर की गुलामी में आ गया। उसी गुलाम के खानदान वाले मक्का में आए, अपने लड़के को देखा, वापस जाकर उसके बाप से कहा, तेरा बेटा जिसके लिए तू गम की तस्वीर बना हुआ है, जिसके लिए परेशान है, तेरा वो बेटा हमने मक्के की गलियों में देखा है। बाप बेटे की मोहब्बत में फौरन मक्का पहुंचा, साथ एक दोस्त को भी लिया। बाद रिवायात में सगे भाई को नाम काब था, उन्हें भी लिया, और मक्के तुल मुकर्मा पहुंचकर हुजूर से कहा, आप हमारा बेटा हमारे हवाले कर दे। हुजूर ने फरमाया, मैं बेटा बुलाता हूं तुम पूछो, अगर जाना चाहता है ना मैं फिदिया भी नहीं लूंगा, रकम भी नहीं लूंगा, तुम अपने बेटे को साथ ले जाओ। बेटे को बुलाया गया, बाप मुखातिब हुआ। जरा अल्फाज पर गौर कीजिएगा। बाप ने अपने बेटे से कहा, एक तरफ तेरी माँ है, तेरी बहन है, भाई है, कबीला है, खानदान है,
माल है, दौलत है, लाड है, नाज है, नखरा है, खाने पीने की फरावानी है, बेटे हमारे साथ चल। बेटे ने कहा, अब्बा जान, आपकी मोहब्बतें अपनी जगह, आपकी शफकतें अपनी जगह, लेकिन अब्बा जान, जो मोहब्बत मुझे इस गुलाम से, जो गुलामी के अंदर जो मोहब्बत मुझे इस आका से मिली है, खुदा की कसम, सगा बाप होकर भी आपको मोहब्बत नहीं दे सकते। अब ये जिस गुलामी का इजहार किया था, ऐसा नहीं हो सकता रब अपने नबी के गुलामों को इनाम ना दे। इनाम कितना बड़ा मिला, पूरी जमाते सहाबा में से किसी सहाबी का नाम कुरान में नहीं है सिवाय इस सहाबी के जिन्हें जैद बिन हारिसा कहा जाता है। आज भी जब कुरान पढ़ा जाता है तो इस सहाबी का नाम मस्जिद के मेहराब और मिंबर से गूंजता है। क़यामत तक इनका नाम कुरान की आयत में सब्त कर दिया गया और ये बताया गया जिसने ऐलान नबुव्वत से पहले, अभी सरकार ने नबुव्वत का ऐलान नहीं किया था, ये उससे भी पहले की बात है, उम्मती और नबी का रिश्ता नहीं था, ये रिश्ता था गुलाम और आका का। और उस वक्त कहा कि मुझे जो मोहब्बतें इस बारगाह से मिली है वो सगा बाप भी मुझे उन मोहब्बतों से नहीं नवाज सकता। आपकी तवज्जो है, बात मुश्किल तो नहीं हुई? अजीजुन अलैहि मां नितुम का माना मुश्किल तो नहीं हो रहा? मैं और आसान करता हूं। देखिए, मिसवाक करना फर्ज, सारे बोले मिसवाक करना फर्ज, लेकिन हुजूर फरमाते हैं मुझे इतनी पसंद है कि मेरा दिल चाहता था कि मैं फर्ज करा दे लेकिन नहीं दी। क्यों? फरमाया, लौ ला अन शुक्का अला उम्मती लअमरतहु बिस्सिवाक इंदा कुल्ली सलात। मेरा दिल चाहता था कि मैं मिसवाक को फर्ज करार दूं क्योंकि सरकार को खुद बहुत पसंद है, लेकिन नहीं। फरमाया क्यों? कहा इसलिए कि मुझे गुलामों पर मुशक्कत का ख्याल आ गया। कोई कर सकेगा, कोई नहीं कर सकेगा, सुन्नत करार दे दिया, जो करेगा सवाब है, ना करे गुनाह नहीं। फिर हुजूर फरमाते हैं मेरा दिल चाहता था कि इशा की नमाज को सहरी के वक्त पढ़ा जाए। और खुद सरकार की आदत करीमा यही थी, आप नमाज को मौखर करते थे। फरमाया मेरा दिल चाहता था नमाज को, इशा की नमाज को रात के आखिरी हिस्से तक मौखर कर दिया जाए। तो आका करीम ऐसा क्यों ना हुआ? फरमाया मैं चाहता था हुक्म दे दूं लेकिन नहीं किया। क्यों? फरमाया मुझे गुलामों की नींद का ख्याल आ गया। फरमाया हज फर्ज है, सवाल हुआ हर साल फर्ज है? सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो गए। फिर पूछा गया हर साल फर्ज है? सरकार फिर खामोश। फिर पूछा गया हर साल फर्ज है? सरकार फिर खामोश। चौथी मर्तबा नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे सहाबी, आज तो जिंदगी में एक मर्तबा फर्ज है, अगर मेरी जुबान से तेरे सवाल के जवाब में हां निकल जाता, रब मेरी जुबान को देखते हुए हर साल हज को फर्ज करार दे देता। लेकिन मुझे अपने गुलामों की मुशक्कत का ख्याल आ गया। क्यों? फरमाया सारे गुलाम शरीयत के ताबे हैं, शरीयत जाते मुस्तफा के ताबे हैं, जो मेरी जुबान से निकलता है वो शरीयत मुताहरा बनती है। अगर मैं एक दफा हां कह दे देता तो रब मेरी जुबान को देखते हुए हज को हर साल फर्ज करार दे देता, लेकिन मुझे अपने गुलामों का ख्याल आया और मैं खामोश रह गया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, आमदे मुस्तफा, आमदे मुस्तफा, सैयदी मुर्शिदी, सैयदी मुर्शिदी, आका की आमद, प्यारे की आमद, सोने की आमद, आमदे मुस्तफा। माह रमजान मुबारक, रमजान की पहली रात हुजूर मस्जिद में तशरीफ लाए, तवज्जो है आपकी, नमाज तरावी की हुजूर ने इमामत फरमाई, दूसरी रात फिर इमामत फरमाई, तीसरी रात नमाज तरावी की फिर इमामत फरमाई, चौथी रात सहाबा इंतजार करते रहे हुजूर तशरीफ नहीं लाए। रात का अक्सर हिस्सा गुजर गया,
सरकार तशरीफ लाए तो सहाबा ने अर्ज किया, हुजूर आज आप नमाज तरावी की इमामत के लिए तशरीफ नहीं लाए। सरकार ने फरमाया अगर आज मैं आ जाता ना, आज मैं आ जाता तो रब नमाज तरावी को मेरा शौक देखते हुए फर्ज करार दे देता, मुझे अपने गुलामों की मुशक्कत का ख्याल आ गया। 50 नमाजें सरकार तोहफा लेकर मेराज का तशरीफ लाए। हजरत मूसा अलैहि सलाम ने अर्ज किया आपकी उम्मत ताकत नहीं रखती कि वो 50 पढ़ सके। यहां मुहद्दिसीन कहते हैं अगर मूसा अलैहि सलाम नमाजें कम करवाने के लिए और कोई दलील देते तो सरकार कभी वापस ना जाते। जब ये कहा आपकी उम्मत ताकत नहीं रखती, उम्मत की बात सुनकर हुजूर वापस तशरीफ ले गए, उम्मत की मुशक्कत की खातिर हुजूर वापस गए और 50 नमाजों में 45 कम करवाकर 5 नमाजें लाए। लेकिन गुलामों को मुजदे जहां फिजा भी सुनाया, पढ़ोगे 5 सवाब खुदा 50 वाले ही अता करेगा। नबी अलैहिस्सलाम कुरान पढ़ रहे हैं और जिसके सीने पर कुरान उतरा हो वो जब खुद कुरान पढ़ता होगा तो कितना खूबसूरत मंजर होगा। कुरान पढ़ते हुए पहली आयत पढ़ी, इब्राहिम अलैहि सलाम अपनी उम्मतों के लिए, अपनी उम्मत के गुलामों के लिए इल्तिजा कर रहे हैं। दूसरी आयत ईसा अलैहि सलाम अपने गुलामों के लिए इल्तिजा कर रहे हैं और अपनी उम्मत के लिए दुआ मांग रहे हैं। नबी अलैहि सलाम ने इन दो आयतों को पढ़ा तो हुजूर रोए, इतना रोए कि दाढ़ी मुबारक आंसुओं से तर हो गई और नबी अलैहि सलाम की जुबान अकदस पर दो लफ्ज आए, रब्बे उम्मती, रब्बे उम्मती। हुजूर इतना रोए, रब्बे उम्मती की सदा जुबान पर आई तो रब ने जिब्रील अमीन से फरमाया, जिब्रील जा मेरे हबीब से पूछ किस चीज ने सताया है, किसने रुलाया है। रब को तो अपने हबीब के आंसू भी गवारा नहीं है, किसने परेशान किया, क्यों रो रहे हैं हुजूर। जिब्रील अमीन हाजिर हुए, रब फरमाते हबीब आप क्यों रोते हैं। फरमाया जिब्रील मेरी उम्मत, मेरी उम्मत, मेरी उम्मत। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी उम्मत के लिए इल्तिजाएं करें, ईसा अलैहिस्सलाम अपनी उम्मत के लिए इल्तिजाएं करें, मेरी उम्मत का क्या बनेगा, मैं अपनी उम्मत के लिए रोता हूं। रब ने फरमाया ए जिब्रील मेरे हबीब की बारगाह में अर्ज करो, इन्ना सनुर्दी कफी उम्मते का फला नसूओ का, आपकी उम्मत के बारे में आपकी उम्मत से वही सलूक किया जाएगा जिस पर आप राजी होंगे। आपकी उम्मत के बारे में खुदा आपको मैदान हशर में नाराज नहीं करेगा। तवज्जो नहीं फरमाई आप, इन्ना सनुर्दी का आपकी उम्मत के बारे में आपको राजी किया जाएगा, परेशान नहीं किया जाएगा, आप फला नसूओ का फरामोश नहीं किया जाएगा, नाराज नहीं किया जाएगा। जिसके लिए आप उम्मत पर राजी हैं वही मामला उम्मत के साथ होगा। जिब्रील अमीन ये बात करके जाने लगे तो सरकार ने फरमाया जिब्रील खुलो और मेरी गल भी तो सुन, मैं भी अल्लाह की बारगाह में कुछ अर्ज करना चाहता हूँ। रब का पैगाम तो आ गया कि रब मेरी उम्मत के साथ वही करेगा जिस पर मैं राजी हूंगा। अब जिब्रील जरा मेरा पैगाम भी तो अल्लाह की बारगाह में ले जाओ ना, मैं किस बात पर राजी हूं, मेरी रजा किस में है। जिब्रील अमीन अर्ज करते हैं हुजूर आप फरमाए आप किस बात पर राजी हैं। फरमाया जिब्रील अल्लाह की बारगाह में अर्ज करना, चूंकि रब मेरी उम्मत के बारे में मुझे राजी करना चाहता है तो मैं इस बात पर राजी हूं कि मेरा एक गुलाम बख्शिश की सनद पाकर जन्नत के बागों में दाखिल हो जाए। मैं उस वक्त तक राजी नहीं होना जदों तक मेरे के गुलाम जन्नत की सनद पा के जन्नत के बागे च ना चले जाए। रब फरमाते हैं हबीब आपको राजी किया जाएगा, फला नसूओ का आपको फरामोश नहीं करेंगे। आप तवज्जो फरमाइए, तीन दुआएं खुदा ने, कितनी सारे बोले, तीन दुआएं खुदा ने दी रब को और फरमाया हबीब ये कती कबूल है, कती आप जो मांगेंगे इन तीन दुआओं में वो आपको मिलेगा। इन तीन दुआओं में आप खुदा से जो मांगना चाहते हैं वो मांगे आपको मिलेगा, कती कबूलियत है, खास दुआएं हैं तीनों। हुजूर फरमाते हैं दो दुआएं मैंने दुनिया में मांग ली हैं,
अच्छा हुजूर तीसरी दुआ फरमाया वो मैदान हशर के लिए बचा कर रखी है। सहाबा ने पूछा हुजूर वो दो दुआओं में आपने क्या मांगा है? सरकार ने फरमाया दो दुआओं में एक ही चीज मांगी है। दोनों मर्तबा मांगी दुआएं अपने लिए कुछ नहीं, अपने गुलामों के लिए मांगा। अच्छा हुजूर क्या मांगा? फरमाया अल्लाहुम्मा फिर ले उम्मती। दोनों मर्तबा एक ही चीज मांगी है, या अल्लाह मेरी उम्मत की बख्शिश फरमा दे। अच्छा हुजूर वो जो तीसरी दुआ है जो मैदान हश्र के लिए आपने बचा कर रखी है उसमें क्या मांगेंगे? फरमाया वो भी गुलामों की खैर मांगूंगा। आला हजरत बरेली के ताजदार इमाम इसको मोहब्बत बोले, आप फरमाते हैं गुलामों ऐसा आका भी देखा है, तीन दुआएं खुदा ने दी थी, दो मांग ली दुनिया में, वो भी अपने लिए नहीं अपने गुलामों के लिए, तीसरी मैदान हशर के लिए बचा कर रखी है, वो भी अपने लिए नहीं अपने गुलामों के लिए। आला हजरत कहते हैं कसम है रब्बे कायनात की, सगी माँ अपने जिगर के टुकड़े से इतनी मोहब्बत नहीं करती जितने आका करीम अपने गुलामों से मोहब्बत करते हैं। जो मोहब्बत उनकी गुलामों के साथ है इतनी तो सगी मां भी अपने लख्त जिगर से मोहब्बत नहीं करती। अब यहां तवज्जो कीजिएगा, ये हदीस खत्म नहीं हुई, इस हदीस के आगे दो जुमले और हैं, बड़े ईमान अफरोज हैं। आप तवज्जो करेंगे तो बात समझ आ जाएगी। हुजूर फरमाते हैं ये जो तीसरी दुआ है कौन सी? सारे बोले तीसरी दुआ। फरमाया पहली बात इस तीसरी दुआ के लिए, इस तीसरी दुआ के लिए सारी मखलूकात मेरी मोहताज है। जिनको समझ आई है वो बोले सारी मखलूकात मेरी। पहली बात, अच्छा वो कैसे मोहताज है? इशारा किसकी तरफ? आप सुनते रहते हैं हदीस, सारे इकट्ठे होकर जाएंगे आदम अलैहिस्सलाम के पास, आप हमारी शफात करें, क्या जवाब आएगा? इज़हबू इला गैरी, मेरा मनसब नहीं है किसी और के पास जाओ। फिर इकट्ठे होकर नूह अलैहिस्सलाम के पास क्या जवाब आएगा? इज़हबू इला गैरी, बोल ले क्या जवाब आएगा? इज़हबू इला गैरी, मेरा मनसब नहीं है किसी और के पास जाओ। यही जवाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम, यही मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम क्या कहेंगे? इज़हबू इला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारे इकट्ठे होकर बारगाह मुस्तफा में चले जाओ। अब मैं आपसे सवाल करता हूं, ये बताइए पहली बात, ये हदीस अभी आपने सुन ली? बोलिए सुनी, पहले भी सुनी है आइंदा भी सुनेंगे, हमने भी असातिज़ा से पढ़ी, मुझे भी याद हो गया मसला, आपको भी याद हो गया। शफात किसने करनी है? किसने करनी है? किसने करनी है? किसने करनी है? तो फिर हम आदम अलैहिस्सलाम के पास क्यों जाएंगे? सवाल नहीं समझे आप? आदम अलैहिस्सलाम के पास जाना ही जाना है, लेकिन क्यों जाना है जब जानते जो है कि शफात किसने करनी है? फिर बोले सारे शफात किसने करनी है? आमिना के लाल ने करनी है। जब ये मसला पता है मुझे भी और आपको भी, तो क्यामत के दिन डायरेक्ट सरकार के पास क्यों नहीं? पहले आदम अलैहिस्सलाम, फिर नूह अलैहिस्सलाम, फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम, फिर मूसा अलैहिस्सलाम, फिर ईसा अलैहिस्सलाम। जवाब सुनिए, याद तो है, मुझे भी पता है शफात किसने करनी है, आपको भी पता है, क्यामत के दिन हम ये भूल जाएंगे। क्यामत के दिन हमें ये याद, और ये खुदा खुद भुलाएगा हमें, खुद खुदा भुलाएगा हमें नहीं सारी मखलूकात को भी, भूल जाएंगे कि शफात किसने करनी है। क्यों भूलेंगे? रब चाहता ये है कि पहले ये आदम अलैहिस्सलाम के पास जाएं, फिर ये जाएं नूह अलैहिस्सलाम के पास, फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम, फिर मूसा अलैहिस्सलाम, फिर ईसा अलैहिस्सलाम। रब खुद ये चाहता है क्यामत के दिन ये भूल जाए, सारे नबियों के पास जाए, ताकि मैदान हशर में मेरे नबी की अजमत का ये डंका बजे कि जो मकान किसी को नहीं मिला वो सिर्फ आमिना के लाल को मैंने अता किया, जो और किसी को नहीं मिला। अच्छा फिर ज़हन में सवाल आता है उस शफात की लिमिट क्या है, हद क्या है? 1 लाख बंदे की करेंगे कि 2 लाख की, 3 लाख की करेंगे कि 4 लाख की, गुनाह कबीरा वालों की करेंगे कि सगीरा वालों की भी करेंगे, सहाबा की करेंगे या गैर सहाबी की भी करेंगे? लिमिट क्या है शफात मुस्तफा की? लिमिट क्या है? हद क्या है? शर्त क्या है? किनारा क्या है? कुरान कहता है अल्लाह के हबीब की शफात की एक ही हद है।
कितनी हद है? क्या कुरान खुद बयान कर रहा है वला सौफा युती का रब्बुका फतरदा। सोने जदू तक तू राजी नहीं जिस जिस की आप शफात करेंगे मैं करता जाऊंगा। शफात मुस्तफा की एक ही हद है और वो रजाए मुस्तफा है। फरमाया जब तक आप राजी नहीं हो जाएंगे, आप जिसे बख्शवाते जाएंगे मैं उसे बख्श कर जन्नत के बागों में दाखिल करता जाऊंगा। हुजूर फरमाते तीसरी दुआ के लिए कायनात की सारी मखलूकात मेरी। अच्छा, अब मैंने कहा था दो जुमले हैं, एक ये था, दूसरा जुमला सुनिए। हुजूर फरमाते इस दुआ के लिए, तवज्जो है आपकी, इस दुआ के लिए खुद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी मेरे नियाजमंद होंगे। सिर्फ इब्राहिम अलैहिस्सलाम की बात की क्यों? इसलिए कि वो नबी अलैहिस्सलाम के जद्दे अमजद हैं। और ये बताया कि जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस दुआ के लिए मेरे नियाजमंद होंगे तो यकीनन बाकी सारे नबी भी इस दुआ के लिए मेरे नियाजमंद होंगे। ये बात सरकार ने क्यों फरमाई? इसलिए फरमाई कि आज भी ऐरे गैरे नत्थू खैरे ऐसे भी हैं जो कहते हैं हमारी नमाजें काफी हैं, हमने तो नमाजें बड़ी पढ़ी हैं, हमने तबलीगें बड़ी की हैं, हम गली गली नगर नगर फिरते रहे हैं, कलमे की तलकीन करते रहे, हमारी तकरीरें तहरीरें बड़ी हैं और हमारी तदरीसें बड़ी हैं और हमारे आमाल बड़े हैं, हमें शफात की जरूरत नहीं है। हुजूर फरमाते हैं इस दुआ के लिए खुद इब्राहिम अलैहिस्सलाम मेरे नियाजमंद होंगे। तो यहां बरेली के ताजदार फिर बोले, आप फरमाते हैं वो जहन्नम में गया जो उनसे मुस्तगनी हुआ जिसने ये कहा मुझे हुजूर की शफात की जरूरत नहीं है। वो जहन्नम में गया जो उनसे मुस्तगनी हुआ है खलीलुल्लाह को हाजत रसूलुल्लाह की। अर्शे हक है मसनद रिफत रसूलुल्लाह की, देखनी है हश्र में इज्जत रसूलुल्लाह की। लाव रब्बिल अर्श जो कुछ मिला इनसे मिला, बटती है कौनैन में नेमत रसूलुल्लाह की। आला हजरत फरमाते हैं ये बात ना करो कि हमें हुजूर की शफात की जरूरत नहीं है, वहां तो खलीलुल्लाह अलैहि सलाम भी हुजूर की शफात के नियाजमंद होंगे, मोहताज होंगे। अच्छा बात मुश्किल हो गई है तो मैं और आसान करता हूं। बात है वैसे आसान लेकिन आपकी तबीयत थोड़ी सी मुश्किल है। मुझे चूंकि आदत पड़ी हुई है मदनी मस्जिद की, तो वहां वर्षा दराज से चूंकि एक ताल्लुक बना हुआ है, तो इसलिए आप यकीनन बात तो समझ रहे होंगे लेकिन सुभान अल्लाह नहीं भी कह रहे तो कोई अर्थ नहीं, बात समझनी है आपने। अगली जो हदीस है ना हजरात बड़ी ही ईमान अफरोज है। सवाल है हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु का, किसका? सारे बोले हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु का। सवाल क्या है? सवाल सुनिए। उन्होंने पूछा हुजूर आप हमारी शफात करेंगे? आप हमारी, और मैं आपसे अर्ज करूंगा जरा थोड़ा सा सुस्ती छोड़ के ना सारे अदब के साथ हम मैं भी और आप भी हम मिलकर हुजूर की बारगाह में हम भी यही सवाल अर्ज करते हैं, सरकार आप हमारी शफात करेंगे? नबी अलैहिस्सलाम ने हजरत अनस बिन मालिक को जवाब दिया, फरमाया हाँ मैं शफात करूंगा, हाँ मैं शफात करूंगा। अगला सवाल सुनिए, क्योंकि वहां नफसी नफसी का आलम होगा, माँ बाप औलाद को, औलाद माँ बाप को, बहन भाई को, दोस्त यार कोई किसी को नहीं पहचानेगा। और कुरान भी कहता है अल अखिल्लाउ यौमा इज़िन बादुहुम लिबादिन अदुव, उस दिन तो कई जिगरी यार भी एक दूसरे के दुश्मन बन जाएंगे। काम दोस्ती, किन की दोस्ती काम आएगी? दाता साहब की, बाबा फरीद की, बाबा बुल्ले शाह की, और ताजदारे गोलड़ा की, हजरत मुजद्दिद अल-फ़िसानी की, ताजदारे बरेली की, अल्लाह वालों की दोस्ती काम आएगी। जिगरी यार भी एक से पूछा जाएगा तूने शराब क्यों पी, वो कहेगा इसने कहा था, वो कहेगा मैं तो इसको जानता ही नहीं ये कौन है। जिगरी यार दुश्मन बन जाएंगे। उस नफसी नफसी के आलम में हजरत अनस बिन मालिक का सवाल सुनिए, आप हमारी शफात करेंगे? सरकार ने फरमाया हां मैं करूंगा। अगला सवाल, हुजूर शफात तो आप करेंगे, मैं तो अनु लबांगा किथे? रश बड़ा होगा, 69 उम्मतें पहले गुजर गई, 70वीं हम हैं, सारे अंबियाए किराम भी होंगे, मैं आपको ढूंढूंगा कहां?
कहां तलाश करूंगा। हुजूर ने यह नहीं फरमाया ढूंढ लेना मिल गया तो शफात कर दूंगा, नहीं फरमाया अनस परेशान नहीं होना, तीन मकाम है, इन तीन मकामात पर मैं मौजूद हूंगा, इन तीन मकामात के अलावा मैं इधर उधर कहीं नहीं जाऊंगा, मुझसे अगर शफात करवानी हो मुझसे मिलना हो ये तीन मकाम है, इन तीन मकामात पर आ जाना। पहला मकाम पुल से रात, दूसरा मकाम मीजान, तीसरा हौज़े कौसर, और यही तीनों मुश्किल मकामात हैं और इन तीनों मकामात पर सरकार मौजूद होंगे। अब पहला मकाम है पुल सिरात, कौन सा? बाल से ज्यादा, सारे बोलो बाल से ज्यादा, तलवार की धार से ज्यादा। अब हमारा जहन कहता है, मेरा और आपका जहन तो यही कहता है कि जब तलवार की धार से ज्यादा तेज है, बाल से ज्यादा बारीक है, तो यूं गुजरना है कि बैलेंस खराब ना हो, बैलेंस लड़खड़ा ना जाए, तवाजुन ना बिगड़ जाए, वरना क्या होगा, नीचे दहकती हुई आग होगी, गिर जाएंगे, आग का शिकार हो जाएंगे। ये मेरा और आपका जहन कहता है बाल से ज्यादा बारीक है, तलवार की धार से ज्यादा तेज है, अगर बैलेंस खराब हुआ, नीचे दहकती हुई आग है, ये मेरा और आपका जहन है। लेकिन बरेली के ताजदार तो कोई और बात कर रहे, पता है बरेली के ताजदार क्या कहते हैं? वो कहते हैं रजा पुल से अब वजद करते गुजरिए। आला हजरत फरमाते हैं एक है तुम्हारा जहन कि लड़खड़ा ना जाए और बैलेंस खराब ना हो, एहतियात से गुजरे। लेकिन आला हजरत कहते हैं मैं कहता हूं रजा पुल से अब वजद करते गुजरिए, कहे रब्बे सल्लिम सदाए मोहम्मद, फरमा अब पुल से रात से झूमते हुए गुजरो, झूमते हुए क्यों? फरमा इसलिए कि क्या सरकार फरमा नहीं रहे कि मैं खुद पुल से रात पर खड़ा हूंगा? अच्छा हुजूर करेंगे क्या? फरमा जब भी कोई गुलाम पुल से रात को पार करने लगेगा तो सरकार की जुबान पर एक ही सदा होगी, रब्बे सल्लिम रब्बे सल्लिम रब्बे सल्लिम, या अल्लाह ये मेरा गुलाम जो पुल से रात पे चढ़ा है ये सलामती से पार कर जाए, खैर से पार कर जाए, बरकत से गुजर जाए। तो आला हजरत कहते हैं ये तुम्हारा जहन है कि पुल से रात से एहतियात से गुजरना है, बैलेंस खराब ना हो। फरमाया मैं तो ये कहता हूं रजा पुल से अब वजद करते गुजरिए कि है रब्बे सल्लिम सदाए। दूसरा मकाम है मीजान, कौन सा? सारे बोलो मीजान। वहां क्या होगा? दुनिया के अंदर तो ये है ना कि जो पलड़ा तराजू का भारी हो वो नीचे की तरफ झुकता है, मैदान हचर में इसका बरक्स होगा, वहां जो पलड़ा भारी होगा वो ऊपर की तरफ उठेगा, वहां नेकियों वाला पलड़ा अगर ऊपर की तरफ ना उठा तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी, आगे रास्ता मुश्किल हो जाएगा। हुजूर फरमाते मैं मीजान पर भी मौजूद हूंगा। अच्छा सरकार मीजान पर करेंगे क्या? इसका जवाब हजरत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह देते हैं। आप फरमाते हैं अल्लाह ने अपने हबीब से फरमाया कि आप रोजाना इस्तिग़फार किया करें, और नबी अलैहिस्सलाम खुद फरमाते हैं कि मैं रोजाना 100 मरतबा इस्तिग़फार करता हूं। अब आपसे सवाल है कि इस्तिग़फार किस लिए होता है? गुनाहों की मुआफी के लिए। हुजूर फरमाते मैं इस्तिग़फार करता हूं, इस्तिग़फार है गुनाहों की मुआफी के लिए, और तमाम अंबिया मासूम अनिल खता हैं, उनके लिए गुनाह का तसव्वुर। फिर वो इमामुल अंबिया, वो बदरजा उला मासूम अनिल खता हैं, तो फिर उनके इस्तिग़फार का मकसद क्या था? इसका जवाब हजरत शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी देते हैं। आप फरमाते हैं सरकार जो इस्तिग़फार करते थे वो अपने लिए नहीं, अपने गुलामों के लिए करते थे, मैदान हशर में मीजान पर जब किसी गुलाम का नेकियों वाला पलड़ा हल्का रह गया तो सरकार अपने इस्तिग़फार अपने गुलाम के नेकियों वाले पलड़े में डाल देंगे, उसका नेकियों वाला पलड़ा भारी करेंगे, उसके लिए जन्नत का रास्ता आसान करेंगे। तीसरा मकाम है हौज़े कौसर। है पीण का प्रोग्राम या नहीं? बोले सारे इंशाल्लाह सरकार की गुलामी का सदका ते असी ते जरूरी पियांगे।
क्योंकि हम ना शुक्रे नहीं है, हम एहसान फरामोश भी नहीं है। अल्लाह ने नेमत उज़्मा अपने नबी की सूरत में हमें अता की, तो ये जो मिलाद है ये इजहार तशक्कुर है। अल्लाह की बारगाह के अंदर शुक्र अदा करने के लिए हम यहाँ बैठे हैं। गौसिया मिलाद कमेटी जरिया बनी, हमें ये मौका मिला कि हम अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं कि रब ने वो नेमत उज़्मा हमें अता की। तो हौज़े कौसर हमने सारे बोलो पीना है, पीना है सरकार की गुलामी का सदका। अब ज़हन में सवाल तो आता है ना कि होगा कैसा, होगा है शौक से सुनावा। दूध से ज्यादा सफेद, आवाज आए ना जरा, दूध से ज्यादा, शहद से ज्यादा और बर्फ से ज्यादा, कस्तूरी से ज्यादा। अच्छा फिर ज़हन में सवाल आता है, पता नहीं किसी को मिलेगा किसी को नहीं मिलेगा। हाँ जी, रश चूके बड़ा है ना, 70 उम्मतें आदम अलैह सलाम से लेकर हम तक, सारे नबी और उनके मानने वाले, पता नहीं किसी को मिलेगा या नहीं मिलेगा। सरकार फरमाते परेशान ना हो, किसी दुनियादार की दावत नहीं है, मैं खुद पिलाऊंगा अपने हाथों से सबको। ये किसी सियासी बंदे की अफ्तार पार्टी नहीं कि किसी को मिले और किसी को कुछ ना मिले। फरमाया ये होसे कोसर है, कब्जा मेरा है, मैं खुद वहां मौजूद हूंगा। अच्छा हुजूर बर्तन कितने होंगे? फरमाया बर्तन आसमान के सितारों की जो तादाद है ना, उससे भी ज्यादा कोसर के जाम पीने के लिए बर्तन मौजूद होंगे, उससे भी ज्यादा बर्तनों की तादाद होगी। अच्छा हुजूर सिर्फ आप पिलाएंगे? आप तवज्जो रहे, अब मसला आ गया अकीदे का। आप पे लाएंगे? हुजूर फरमाते हैं नहीं नहीं, मैं अकेला नहीं होगा, मेरे चारों यार भी मेरे साथ वहां मौजूद होंगे। जो बुग्ज रखता हो मौला अली से, सिद्दीक अकबर कहेंगे मैं तेनु जानता ही नहीं तू कौन है, फारूक आजम कहेंगे चल भाग जा यहां से, उस्मान गनी कहेंगे कोई कोसर का जाम नहीं, हम उसे पे लाएंगे जो अली से मोहब्बत करता है। और जो साबे सलासा से बुग्ज रखता हो, मौला अली से मोहब्बत का दावा करता हो, वो कितनी मोहब्बत मौला अली से क्यों ना करता हो, लेकिन बाकी से हवा से बुग्ज हो, मौला अली कहेंगे चल भाग, मैं तुझे नहीं जानता, मैं तो उसे जानता हूं जो मेरे बाकी यारों से प्यार करता है। हुजूर फरमाते मैं खुद भी पिलाऊंगा, मेरे चारों यार भी वहां मौजूद होंगे जो कौसर के जाम भर भर के पिलाएंगे। और फरमाए इस कौसर की खासियत यह है, जो कौसर का जाम एक मर्तबा पी लेगा फिर कभी उसे प्यास नहीं लगेगी। अब आखिरी बात आप सुनिए और मैं बात को समेटता हूं। अजीजों अलैहि मान तो वो अपने गुलामों पर कितने शफीक हैं। अबुल फिदा एक सीरत निगार है, उन्होंने बड़े पते की बात लिखी, तवज्जो है आपकी। वो फरमाते हैं आज कोई बड़े मनसब पे पहुंच जाए ना, वो नीचे नहीं देखता, नीचे वो कोई जिगरी यार भी उसका पुराना हो तो वो कहता है तू कौन थे मैं कौन। ऐसे है कि नहीं? मैं मिसाल नहीं देता, बात दूर निकल जाएगी, सिर्फ समझाने के लिए अर्ज करता हूं। हुजूर के गुलाम है, नाम है हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हुमा। इनके वालिद उहद में शहीद हो गए थे, हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए, बड़े परेशान, बड़े ही परेशान। सरकार ने पूछा क्या परेशानी है? अर्ज किया हुजूर 6 बहनें हैं, कर्ज भी है, अपना जाती कर्ज भी है, वालिद भी कर्ज छोड़ कर गए हैं, परेशान हूं, कर्ज कैसे दूंगा, कर्ज कैसे दूंगा। हुजूर ने फरमाया ये बताओ कर्ज देना किसका है, देना किसका है। हुजूर एक यहूदी है, फरमाया मैं साथ चलता हूं तुम्हारे। अजीजुन अलैहि मा ने तुम की शान वाला नबी, हुजूर साथ चल पड़े, फरमाया मैं साथ चलता हूं यहूदी के पास के। फरमाया दो सूरतें, एक मोहलत दे दो, उसने कहा जी मोहलत नहीं देता। आपने फरमाया अगर मोहलत नहीं तो फिर इसके बाग में, जाबिर के बाग में जो खजूरें हैं वो खजूरें ले लो और इनका कर्ज माफ कर दो। उसने कहा जी ये भी नहीं हो सकता, इसलिए कि खजूरें थोड़ी हैं कर्ज ज्यादा है। सरकार वापस तशरीफ ले गए, हजरत जाबिर परेशान थे, हुजूर ने थपकी दी, फरमाया जाबिर परेशान नहीं होना, तुम उस आका के गुलाम हो जो अजीजुन अलैहि मा ने तुमका ताज सजा कर आया है।
मैं तो अपने गुलामों को मुशक्कत में देख नहीं सकता, मैं अपने गुलामों को तकलीफ में नहीं देख सकता, परेशान नहीं होना, तुम्हारा मसला हल होगा। अब आप तवज्जो फरमाइएगा, हुजूर ने फरमाया जाबिर जाओ बाग में तुम्हारे जितनी खजूरें लगी हैं सारी उतारो, खजूरों का ढेर लगाओ और फिर मुझे पैगाम दो, मैं खुद आता हूं। खजूरों का ढेर लग गया बाग में, सरकार तशरीफ लाए। अब हुजूर ने क्या किया, दो तीन चक्कर लगाए और चक्कर लगाकर हुजूर तशरीफ ले गए और हजरत जाबिर से फरमाया कमी का खौफ नहीं रखना, जिसका जो देना है देते जाओ। अब वो यहूदी भी आ गया और जिनका कर्ज देना था वो भी आ गए, सबका कर्ज अदा हो गया, सबको दे दिया। हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला ने फरमाते मैं हुजूर को खबर देने के लिए गया, खबर देने के लिए पहुंचा, मुझसे सरकार ने पूछा ये बताओ कोई कर्ज लेने वाला रह तो नहीं गया? मैंने कहा नहीं हुजूर, जिसका जो देना था दे दिया। अच्छा फिर फरमाया ये बताओ खजूरें कितनी हैं, खजूरें कितनी पड़ी हैं? कहते मैंने अर्ज के हुजूर होते उन जी पहिया ने, वो तो जिस तरह आप छोड़कर आए थे वो तो उसी तरह पड़ी हैं, उनमें तो कमी आई कोई नहीं। अब अगला जुमला सुनिए जो अकीदे की बात है। हुजूर ने फरमाया जाबिर जल्दी जाओ यही बात जाकर उमर को सुनाओ। अच्छा उमर को क्यों सुनाए, मुहद्दिसीन कहते इसलिए इसमें दो इशारे थे, एक इशारा था इस बात की तरफ कि कोई सच्चा गुलाम नबी हो वो अजमत रसूल की बात सुनता है तो उसके सीने में ठंड पड़ जाती है, इसलिए कहा जरा उमर को जाकर सुनाओ। दूसरी बात, दूसरी वजह यह थी, फरमाया पैगाम था क्यामत तक बड़े बड़े मुलवाने आएंगे, वो अपने आप को मुहद्दिस भी कहेंगे, बुखारी मुस्लिम तिर्मजी अबू दाऊद सुनन इब्ने माजा सुनन नसाई हदीस की किताबें पढ़ाएंगे, लेकिन जहां अजमत रसूल की बात आएगी उसको दबा लेंगे, बयान नहीं करेंगे कि अपना अकीदा बातिल ना हो। तो हुजूर ने फरमाया जाओ उमर को सुनाओ और उम्मत को पैगाम मिले कि जहां अजमत रसूल की बात आए दबाया ना करो, फैलाया करो आगे, उसके चर्चे किया करो, उसके डंके बजाया करो, लोगों को सुनाया करो। अच्छा अब आप सुनिए जरा कितनी मान अफरोज हदीस है। हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला ने फरमाते मैं हजरत फारूक आजम के पास गया, मैंने कहा उमर, तो हजरत उमर ने कहा हाँ अगली बात करो, बाकी मुझे पता है सरकार तशरीफ ले गए थे वहां, हुआ क्या? कहा उमर खजूरें तो उसी तरह पड़ी है, कर्ज जिसका देना था दे दिया। हजरत उमर के लफ्ज सुनिए और अकीदा हजरत उमर से लीजिए। हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह तआला ने जब हजरत जाबिर से पूछा हुआ क्या, उन्होंने कहा खजूरें उसी तरह पड़ी हैं, कर्ज सारे उतर गए, तो हदीस के लफ्ज है हजरत फारूक आजम ने कहा अल्लाह दी कसम मैनू तो पहले ही पता सी, मुझे तो पहले ही यकीन था, मुझे तो यकीन कामिल था, जब मैंने सरकार को जाता हुआ देखा तो मुझे यकीन कामिल हो गया, अब जब आमिना के लाल खुद चल पड़े हैं तो ये कदम किसी आम बंदे के नहीं है, ये कदम है आमिना के लाल के, और जब ये कदम वहां लग जाएंगे तो अब जाबिर को कमी कोई नहीं रहेगी, कर्जे भी सारे उतर जाएंगे और बरकतें बरकतें हो जाएंगी, क्योंकि ये बारगाह वो है जिसके बारे में बरेली के ताजदार ने कहा मांगेंगे मांगेंगे बोल दे नहीं तो फिर जी। अच्छा कारी साहब, मैंने याला हजरत का शेर जब भी पढ़ा है ना, इससे एक सदा आती है, मेरा अपना जोक है, मांगेंगे मांगे जाएंगे मुंह मांगी पाएंगे, ये आला हजरत का जो उसलूब है ना, इससे वैसे एक सदा आती है कि तुसी सड़ो और हम मांगेंगे, हम सारे भिखारी हैं ना, मांगेंगे मांगे जाएंगे मुंह मांगी पाएंगे, सरकार में ना ला है ना हाजत अगर की है, लब वहां है आंखें बंद हैं, फैली हैं झोलियां, कितने मजे की भीख तेरे पाक दर की है,
अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है ये जिन दोस्तों ने महफिल सजाई, अल्लाह रब्बुल इज्जत इस महफिल की बरकतें रहमतें उनको देखना नसीब फरमाए। और आप दुआ फरमाएं, तकरीर तो मैंने कर दी है, अब अगले जो हालात है जिक्र रसूल का सदका अल्लाह ताला उन्हें करम फरमाए। और मेरी तबीयत जो है काफ़ी दिन से नासाज है, अल्लाह ताला उस तबीयत को मजीद बहाली अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बला।